एक कड़वा सच बताऊं, अगर तुम मर गए, रिश्तेदार सबसे पहले ये पूछेंगे कितना टाइम हुआ, क्योंकि उन्हें तुम्हारी मौत से ज्यादा अंतिम संस्कार से जल्दी फ्री होने की फिक्र होगी। दोस्त कुछ दिन स्टोरी लगाएंगे, फिर नई महफिलों में हंसते हुए तुम्हें भुला देंगे। जिसे तुम दिल से चाहते थे वो धीरे धीरे किसी और को चाहने लगेगा। घर वाले सबसे ज्यादा तड़पेंगे, लेकिन समाज के सामने मजबूरी में मुस्कुराना सीख जाएंगे। सच ये है कि ये दुनिया किसी के बिना नहीं रुकती, इसलिए अपने लिए जियो, अपनी खुशी के लिए लड़ो, क्योंकि अंत में तुम्हारी कब्र पर रोने वाले भी वक्त के साथ आगे बढ़